Today we are going to discuss the third poem of class 10, first part of English. The name of poem is A Tiger in the Zoo. This poem has been written by Leslie Norris. Leslie Norris is a poet as well as a short story writer. He is a Welsh poet. Means, if we talk about Leslie Norris, he was a Welsh poet and a story writer. Okay, so before discussing the chapter, before discussing the poem, first of all, we would do the vocabs, we would do the hard words which came in the poem. Okay, because if we will understand the meaning of the term which has been given in the poem, we would feel comfortable to understand the poem in a easy way. Okay, here the poem starts. He stalks in his vivid stripes the few steps of his gaze on pads of velvet quiet. In his quiet race, he should be lurking in shadow. After this, there is full stop. Okay, so he should be lurking in shadow, sliding through long grass near the water hole where plump deer pass. He should be snarling around houses at the jungle's edge, boring his white fangs, his claws terrorizing the village. But he is locked in a concrete cell, his strength behind bars, stalking the length of his cage, ignoring visitors. He hears the last voice at night, the patrolling cars, and stares with his brilliant eyes and the brilliant stars. This is the complete poem. Okay, so now the hard word which comes first is what? Stalks. What is the meaning of the stalks? Stalk means follow, means you are just following anything. Picha karna, follow karna, theek hai? Kisi cheez ka anusaran karna. In his vivid stripes, vivid means what? Deep bright color, having deep bright color, that is the meaning of the term vivid. Okay, what is the meaning of term vivid? Vivid means deep bright color. Okay, after then there is what? Rays. What is the meaning of rays? Oh, quiet means you better know sant. Rays means what? It is a violent, uncontrollable anger. Okay, kaisa? So violent and uncontrollable anger. Rays means. After then lurking. Lurking means remaining hidden so as to wait in ambush. Means prey ka shikar ka ko maarne ke ghaat mein lagaye hue, matlab ghaat lagaye hue wait karna, baithna. Okay, chip kar baithna, theek hai, ghaat lagana. That is called lurking. Means remaining hidden so as to wait in ambush. After then, after lurking, what? There is another word, snarling. Snarling means awaz, ye baag ka awaz hai. Okay, making an angry warning sound, dharna. Okay, that is called a snarling. After then, bearing, boring means what? To expose, to uncover, matlab hadana, matlab uske upar se cover hadana, udherna, theek hai? That is uncovering. Fangs means a large sharp tooth, nukila daant, theek hai? That is called fangs. Fangs means a large sharp tooth. After then, plump. What is the meaning of the term plump? Plump means thick. Plump ka matlab kya hota hai? Thick. After then, ambush. Ambush already I said ki waiting to kill prey. Brilliant hair. Here brilliant means what? Shiny, chamkila. Yahan brilliant ka matlab kya ho raha hai? Chamkila. Okay, so we just have done the hard words.
Now we come to the poetry devices. Means what are the poetic devices in this poem which has been used by the poet, we will discuss now. After then we will discuss the summary of the poem, means the gist of the poem. We all know that the poem has two meaning. The first one is what? Literal meaning, and second one is metamorphical meaning. So first of all we would do the literal meaning, and then after we would do what? Metamorphical meaning to and the summary of the poem. Okay, so now we will discuss the poetic devices which has been used by the poet in this poem. So sabse pehla jo hamara poetic device hoga, जो पोएट्री डिवाइस इसमें यूज किया गया है पोएट के द्वारा, वो हम लोग देखेंगे. सबसे पहले देखेंगे कि इसमें राइम स्कीम क्या है. सबसे पहला चीज हम लोग क्या देखेंगे, राइम स्कीम. राइम स्कीम मीन्स रिदमिक सेंटेंस. राइम स्कीम यहाँ देखो तो ही स्टॉक्स इन हिज विविड स्ट्राइप्स द फ्यू स्टेप्स ऑफ हिज केज. ये और ये दोनों में जो राइम आ रहा है क्या, नहीं, राइमिंग वर्ड नहीं है. On pads of velvet quite, ये तीनों में rhyme आ रहा है क्या, तीनों rhyming word है क्या, last sentence, ये sentence का last word, no नहीं है. In his quiet rays, ये देखो rays और case, ये दोनों क्या है, rhyming word है, rhyming word है. It means यहाँ पर जो rhyme scheme होगा वो क्या होगा, A B C B. rhyme scheme क्या होगा, A B C B. फिर इस सेंटेंस में देखो सिंपल सिद्ध, लास्ट में साइड हो ग्रास होल पास, ये तीनों अलग अलग है, ये सेम है. मींस ए बी सी बी, यहां भी ए बी सी बी है. इसमें देखेंगे हम लोग तो इसमें देखेंगे सर्व स्नार्लिंग अराउंड हाउसेस एज हिज विलेज फैंग्स फैंग्स हाउस हिज क्लॉज. देखो यहां पर क्या है, बोरिंग हिज व्हाइट फैंग्स हिज क्लॉज हाउसेस एज विलेज. ये चार चारों वर्ड में देखो तो ये सिमिलर है क्या इसके, नहीं. ये सिमिलर है क्या इसके या इसके, नहीं. ये और ये विलेज, विलेज कहां गया क्या, एज और विलेज ये दोनों क्या है, राइमिंग है. मतलब यहां भी ए बी सी बी, इसमें देखोगे यहां भी ए बी सी बी, ए बी सी बी, इसमें भी ए बी सी बी. इट मींस राइम स्कीम जो इसमें यूज हुआ है वो क्या है, ए बी सी बी. ओके, आफ्टर देन हम लोग बात करेंगे इसमें अनदर जो पोएट्री पोएटिक डिवाइस यूज किया गया है पोएट के द्वारा, वो है पर्सनिफिकेशन. क्या है पर्सनिफिकेशन, पर्सनिफिकेशन मतलब तो जानते हो तुम लोग, नॉन ह्यूमन को ह्यूमन के रूप में रिप्रेजेंट करना, दैट इज कॉल्ड क्या, पर्सनिफिकेशन. देखो टाइगर को किस रूप में, किस चीज में रिप्रेजेंट कर जा रहा, किया जा रहा है, ही से. ही किसके लिए यूज किया गया है, टाइगर के लिए. ही किसके लिए यूज किया गया है, टाइगर के लिए. ही किसके लिए यूज किया गया है, टाइगर के लिए, ठीक है. His किसके लिए यूज किया गया है, टाइगर के लिए. ही किसके लिए यूज किया गया है, टाइगर के लिए. इट मींस पर्सनिफिकेशन का बात करें यदि तो ही इज यूज्ड टू रिप्रेजेंट टाइगर. ओके, ही किसके लिए यूज किया गया है, टाइगर को रिप्रेजेंट करने के लिए. मींस टाइगर को पर्सनिफाई किया गया है किससे, ही से, ठीक है. टाइगर को किस चीज से पर्सनिफाई किया गया है, ही से. आफ्टर देन अनदर जो पोएटिक डिवाइस है वो है हम लोग का एंजैबमेंट. नेक्स्ट क्या है, एंजैबमेंट. हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं बहुत सारा दोनों पोएम में कि एंजैबमेंट किसे बोलते हैं. एंजैबमेंट का मतलब क्या होता है, एंजैबमेंट मींस यदि कोई सेंटेंस कंटिन्यूअस दूसरा लाइन में जाए, ठीक है, बिना किसी पंक्चुएशन मार्क का. देखो तो ही स्टॉक्स इन हिज विविड स्ट्राइप्स द फ्यू स्टेप्स ऑफ इन हिज केस. यहां कोई कॉमा क्लोज स्टॉप है, नहीं है. मींस यहां कोई पंक्चुएशन मार्क्स नहीं है, तो ये जो है क्या है, एंजैबमेंट है. मींस पोएट जो है एंजैबमेंट यूज किया है यहां पर. यहां इधर भी देख लोगे, हम लोग देख लेंगे, ठीक है, इसमें पढ़ लेंगे पोएम देखेंगे. स्लाइडिंग थ्रू लॉन्ग ग्रास नियर द वाटर होल वेयर प्लम्प डियर पास. देखो यहाँ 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 ये दोनों में कहीं पर कॉमा फुल स्टॉप नहीं है, बट यहाँ मींस ये जो सेंटेंस
एनवायरमेंट यूज किया गया है। इसमें भी सब जगह तुमको देखने को मिलेगा एनवायरमेंट। यहाँ पर एनवायरमेंट ये दोनों लाइन में मिल रहा है, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ पर एनवायरमेंट नहीं है, इसमें एनवायरमेंट नहीं यूज किया गया है, क्योंकि यहाँ पर कहाँ यहाँ कहाँ यहाँ कहाँ यहाँ, ठीक है। तो एनवायरमेंट देख लो कहाँ कहाँ यूज किया गया है, तुम लोग को बता दिया मैंने कि कंटिन्यूअस सेम स्टेटमेंट दो लाइन या तीन लाइन या ज्यादा लाइन में कंटिन्यू चलते चला जाए, ठीक है, बिना किसी पंचुएशन मार्क्स का तो वो क्या कहलाता है, एनवायरमेंट कहलाता है। क्या कहलाता है, एनवायरमेंट। नेक्स्ट जो पोएटिक डिवाइस है इसमें उसको वो क्या है, इमेजरी। क्या है, इमेजरी। इमेजरी भी मैंने बता रखा है, इमेजरी किसे बोला जाता है, तो मतलब जिस चीज को जिस सीन को देखकर मतलब पढ़कर दो स्टेटमेंट तीन स्टेटमेंट एक स्टेंजा दो स्टेंजा पढ़े और खुद के माइंड में एक सीन क्रिएट कर सकते हो, दैट इज कॉल्ड इमेजरी। अब देखो यहाँ पर तुम पढ़ रहे हो क्या, ही स्टॉक्स इन हिज विविड स्ट्राइप्स ए फ्यू स्टेप्स ऑफ हिज केज। ये जो सेंटेंस पढ़े, ठीक है, On pairs of velvet quite in his quiet rays। तुम इससे एक अपना इमेजिनेशन कर सकते हो, इमेजिन कर सकते हो कि यहाँ भाई बाघ है जो क्या है केज में इधर उधर टहल रहा है, ठीक है। ये एक सीन अपना तुम अपने माइंड में क्रिएट कर लिए, ठीक है, तो डेट इज कॉल्ड इमेजरी। यहाँ पर भी तुम इमेजरी क्रिएट कर सकते हो, मतलब हर लाइन में देख लेना कहाँ कहाँ जो है एक सीन क्रिएट हो सकता है तुम्हारे माइंड में, यहाँ कहाँ बाघ जो है तारों को देखते हुए और पुलिस के पेट्रोलिंग कार को देखते हुए टहल रहा है, सो रहा है, क्या क्या कर रहा है, ये सब हम लोग पढ़ेंगे समरी कि क्या कैसे करता है। मगर यहाँ तो अभी हम लोग डिस्कस कर रहे हैं किसी का पोएटिक डिवाइस का, ठीक है। तो हम लोगों ने डिस्कस किया कि अभी इसमें क्या है, इमेजरी का भी यूज किया गया है, किसके द्वारा, पोएट के द्वारा इमेजरी का भी यूज किया गया है। उसके बाद देखो कंसोनेंस का, एसोनेंस का, एलिट्रेशन का, सबका यूज किया गया है। कंसोनेंस का भी यूज किया गया है, कंसोनेंस मतलब क्या, कंसोनेंट साउंड। यदि किसी स्टेटमेंट में आया हो, ठीक है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, कंसोनेंस। मींस कंसोनेंट यदि रिपीट होता हो किसी स्टेटमेंट में दो या दो से अधिक वर्ड में, ठीक है, मींस कंसोनेंट जो है क्या हो, प्रोमिनेंट हो। क्या हो, कंसोनेंट प्रोमिनेंट हो। देख लेंगे, एस टॉक्स हिज, एस यहां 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 यहां, इसमें क्या है, कंसोनेंस का यूज किया गया है। मींस एस साउंड जो है प्रोमिनेंट है इसमें, एस साउंड प्रोमिनेंट है ना, इज में है, स्टॉक्स में दो जगह, स्ट्राइप्स में दो जगह है कि नहीं, तो यहां पर जो है कंसोनेंस का भी यूज किया गया है इस पोयम में, ठीक है। और भी बहुत सारे, केवल नॉट ओनली हियर, और भी हर स्टेंजा में तुमको मिल जाएगा, जहां मतलब हर स्टेंजा को सर्च करना, देखना कहां कहां पर कंसोनेंस यूज किया गया है, कहां कहां पर एसोनेंस यूज किया गया है, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे कि एसोनेंस कहां यूज किया गया है, फिर देखेंगे कि एलिट्रेशन यूज कहां किया गया, कहां किया गया है, ठीक है। एसोनेंस का यदि बात करेंगे, एसोनेंस मींस व्हाट, वोवेल साउंड। वोवेल साउंड देखो कहां कहां प्रोमिनेंट है, देखो तो इन आई हिज विविड स्ट्राइप्स, आई साउंड जो है क्या है, प्रोमिनेंट है। आई साउंड क्या है, प्रोमिनेंट है, तो वोवेल साउंड प्रोमिनेंट है। आई क्या होता है, वोवेल होता है, प्रोमिनेंट है, इट मींस एसोनेंस का भी यूज किया गया है, ठीक है, एसोनेंस का भी यूज किया गया है। उसके बाद हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट पोएटिक डिवाइस। नेक्स्ट पोएटिक डिवाइस क्या है, तो नेक्स्ट पोएटिक डिवाइस है हम लोग का एलिट्रेशन। नेक्स्ट क्या है, एलिट्रेशन। एलिट्रेशन का मतलब क्या होगा, तो एलिट्रेशन ऑलरेडी मैंने बता रखा है कि कंसोनेंट साउंड यदि क्या हो, स्टार्टिंग में ही हो, सबके स्टार्टिंग में, मतलब दो या दो से अधिक वर्ड है सेम लाइन में, ठीक है, मतलब एडजेसेंट वर्ड्स में, ठीक है, और स्टार्टिंग वर्ड जो है, स्टार्टिंग जो लेटर है उस वर्ड का, वो क्या हो, क्या हो, कंसोनेंट हो, ठीक है, मींस वोवेल को छोड़कर कुछ भी। देखो यहां पर सुड स्नार्लिंग, यहां पर एस एस क्या है, एलिट्रेशन का यूज किया गया है। एलिट्रेशन का क्या किया गया है, यूज किया गया है। सुड शैडो, एलिट्रेशन का यूज किया गया है, ठीक है। स्टॉक स्ट्राइप्स,
एलिट्रेशन का यूज किया गया है, उधर भी देख लोगे, ठीक है, कहीं पर होगा देख लोगे, पढ़ लोगे, ढूंढ लोगे, ठीक है। तो एलिट्रेशन का भी यूज किया गया है, इट मीन्स पोएटिक डिवाइस के रूप में एलिट्रेशन भी यूज हुआ है। उसके बाद हम लोग देखेंगे ऑक्सीमोरन यूज किया गया है। इस पोयम में तुमको दिखेगा कि ऑक्सीमोरन भी यूज किया गया है। ये ऑक्सीमोरन क्या होता है? तो ऑक्सीमोरन होता है दो एडजेक्टिव का यूज करना, किसी पोयम में टू एडजेक्टिव को यूज करना एक ही लाइन में, ठीक है, एक ही लाइन में एक ही साथ दो ऑब्जेक्ट एडजेक्टिव का यूज करना और दोनों एडजेक्टिव का मीनिंग जो है वो क्या हो, अपोजिट हो। एक को बोला जाए शांत तो एक को बोला जाए झगड़ालू, गुस्सा वाला, ठीक है, दैट इज कॉल्ड अपोजिट। तो यहां देखो ऑक्सीमोरन का यूज किया गया है, यहां पर देखो कहां है, क्वाइट रेज, क्वाइट मतलब क्या होता है, बिल्कुल शांत, और रेज मतलब देखो क्या लिखा हूं मैं, वायलेंट अनकंट्रोलेबल एंगर, बाप रे बाप, खतरनाक गुस्सा। तो अपोजिट है कि नहीं, और दोनों एडजेक्टिव है, दोनों क्वालिटी को बता रहा है, गुण को बता रहा है, ठीक है। तो दैट इज कॉल्ड ऑक्सीमोरन। ऑक्सीमोरन किसको बोलते हैं? तो ऑक्सीमोरन इज अ टाइप ऑफ पोएटिक डिवाइस व्हिच इज यूज्ड बाय द पोएट, क्या पोएट के द्वारा क्या किया जाता है, यूज किया जाता है इन अ पोयम एज एन एडजेक्टिव, ठीक है, एडजेक्टिव के रूप में। तो दो वर्ड किसी पोयम में अपोजिट मीनिंग के साथ यूज किया जाए, किस लिए, तो एडजेक्टिव मीन्स प्रॉपर्टी को बताने के लिए एडजेक्टिव के रूप में, तो उसको बोलते हैं हम लोग ऑक्सीमोरन। उसको क्या बोलते हैं? ऑक्सीमोरन। उसके बाद जो नेक्स्ट पोएटिक डिवाइस है वो है हम लोग का ऑनमेटोपिया। नेक्स्ट क्या है? ऑनमेटोपिया। ऑनमेटोपिया का बात करें यदि, तो ऑनमेटोपिया क्या है, तो ऑनमेटोपिया लगभग हर पोयम में नहीं यूज किया जाता है, मगर फिर भी इसमें यूज किया गया है। ऑनमेटोपिया क्या होता है? ओ एन ओ एम ए टी ओ पी आई ए। ऑनमेटोपिया क्या है? तो किसी चीज की आवाज को बताने के लिए, जैसे बार्किंग ऑफ डॉग, कुत्ता का भौंकने का आवाज को रिप्रेजेंट करने के लिए कोई वर्ड यूज किया गया है, शेर के दहाड़ने के लिए कोई वर्ड यूज किया गया है, घोड़ा के हिनहिनाने के लिए कोई वर्ड यूज किया गया, मींस उसके आवाज को बताने के लिए, कुत्ता का बोलना क्या कहलाता है, बार्किंग। तो वो वर्ड इसमें यदि पोएम में यूज किया गया, इसका मतलब क्या, ऑनमेटोपिया का यूज हुआ है। तो यहाँ पर भी इस पोएम में भी ऑनमेटोपिया का यूज किया गया है, एंड दैट ऑनमेटोपिया इज, देखो यहाँ पर स्नार्लिंग। स्नार्लिंग क्या है? एंग्री वार्निंग साउंड, साउंड है ना, दहाड़ना, बाघ का दहाड़, ठीक है, दैट इज कॉल्ड ऑनमेटोपिया। ओके, तो अब हम लोगों ने ये कौन कौन सा पोएटिक डिवाइस इस पोयम में यूज किया गया है ये देख लिया। अब हम लोग देखेंगे व्हाट इज द थीम और व्हाट इज द जिस्ट, व्हाट इज द समरी ऑफ द पोयम। ओके, पोयम का समरी क्या है वो हम लोग अब देखेंगे। ओके, तो अब मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ इस पोयम को कि क्या है इस पोयम में, कवि ने इस पोयम के द्वारा क्या बताना चाहा है। एक्चुअली यदि बात करें इस पोयम के कॉन्ट्रास्ट का कि कवि जो है क्या कर रहे हैं इस पोयम में, तो इस पोयम में कवि ने दो बाघ के दो तरह के जीवन का वर्णन किया है, मीन्स टू टाइप्स ऑफ हैबिटेट का एक्सप्लेनेशन दिया है इस पोयम में कवि लेस्ले नॉरिस ने, जिनका जन्म 1921 में वेल्स में हुआ था, ठीक है। इन्होंने इस पोयम के द्वारा बताने का कोशिश किया है कि एक बाघ जो कि केज के अंदर रहता है, पिंजरे के अंदर, मतलब कैद में, चिड़ियाघर में रहता है, और एक बाघ जो जंगल में रहता है, दोनों में कितने डिफरेंसेस हैं, दोनों का लाइफ स्टाइल कैसा होता है, ये बताने का कोशिश किया है पोएट ने। सर्वप्रथम उन्होंने बताया है कि चिड़ियाघर के एक बाघ के बारे में बताना
प्रारंभ किया है। बता रहे हैं ये, इन्होंने बताया है कि एक बाघ जो कि चिड़ियाघर के अंदर है, वो अपने केज के जितना एरिया में केज है उतना में किस तरह से घूम रहा है, किस तरह से बिहेव कर रहा है, क्या बिहेवियर है, मींस किस टाइप का फील कर रहा है, ये सारा कुछ पहले बताया है इन्होंने। बताया कि बाघ जो कि पिंजरा में होने के कारण, पिंजरे में केज में होने के कारण, चिड़ियाघर में होने के कारण, कैद में होने के कारण काफी गुस्से में दिख रहा है, मगर गुस्सा करके भी क्या बिगाड़ सकता है। उसको ये चीज रियलाइज हो गया है कि मैं गुस्सा करके भी कुछ नहीं कर सकता हूं, और दैट्स व्हाई वो अपने गुस्सा को कंट्रोल किए हुए आराम से साइलेंटली एंड स्मूथली ही इज मूविंग द लेंथ एंड ब्रेथ ऑफ द केज, मींस उतना ही दूर में जितना दूर में केज है उतना दूर में मंडरा रहा है बाघ, ठीक है। बताया जा रहा है कवि के द्वारा कि बाघ का अपीयरेंस कैसा है, बता रहे हैं कि इसके ऊपर जो है काफी चमकीला स्ट्राइप्स है, पट्टेदार होता है ना बाघ के, बाघ का कलर ठीक है इस तरह का है, स्पंजी पैड है, पैर जो है उसका स्पंजी है जिसके कारण उसके चलने का आवाज नहीं होता है, आराम से बाघ जो है मूव कर रहा है। ये चिड़ियाघर में जो बाघ है उसके स्थिति को देखकर जो रियलाइज करते हैं, जो अपने माइंड में जो सीन क्रिएट करते हैं पोएट, फिर उस सीन को कंपेयर करने ले जाते हैं कहां पर, तो जंगल में जो बाघ रहता उससे, मींस अब यहां से ये अपने माइंड को लेकर जाते हैं कहां पर, जंगल में, कि यदि ये बाघ जंगल में होता तो क्या करता। और फिर वो बताते हैं इस पोयम के माध्यम से, वो बताना चाह रहे हैं कि ये बाघ, ये टाइगर जो कि अभी केज में है और इस तरह से बिहेव कर रहा है, यदि यही जंगल में होता तो क्या होता, अभी कैसे दिन में ही आराम से मस्ती में घूम रहा है केज के अंदर दिन में ही, मगर यदि ये जंगल में होता तो हम लोग इसको कहीं पेड़ के छांव के नीचे छुपा हुआ देखते हैं। मैं कहूं कि ये दिन में बाहर नहीं निकलता है, जनरली बाघ छुप कर रहता है, ठीक है, छुपा हुआ देखते हैं। और हाँ, यदि इसको अपने शिकार का जरूरत होता कि हाँ इसको हंट करना है, तो ये किसी नदी के किनारे जाता और नदी के किनारे जाकर चौकी, चूंकि इसका जो फेवरेट डिश है क्या प्लम डियर, उसका हंटिंग करता, मींस नदी के किनारे जाकर छुपकर बैठे हुए रहता घात लगाकर, और वहां पर जब प्लम्प डियर पानी पीने, जनरली दोपहर के टाइम में जानवर सब नदी के किनारे पानी के किनारे आता है पानी पीने के लिए, ठीक है, तो वहां पर छुपकर रहता घात लगाए हुए, और जैसे ही प्लम्प डियर या डियर वहां पर पानी पीने के लिए आता, ये उसको हंट करके और अपना जो है भोजन बना लेता, ऐसा कुछ सारा कुछ एक सीन क्रिएट करके पोएट बता रहे हैं। पोएट ये भी बताने का कोशिश कर रहे हैं कि जो बाघ जंगल में जो रहता है या होगा या रहेगा, ऐसा नहीं कि वो केवल उसको जंगल से ही ये है, मतलब जंगल में है तो उसको ह्यूमन बीइंग से किसी तरह का नाता नहीं, कोई ये नहीं है। पोएट ये बताना चाह रहा है कि जंगल में रहने के बावजूद भी जंगली जंगल में रहने वाले बाघ का नाता विलेजर्स से टूटता नहीं है, पर डे किसी ना किसी टाइम, मतलब जंगल के एज पे, जंगल के किनारे पे जो गांव बसा हुआ रहता है वहां पर बाघ आ ही जाता है और अपने आवाज से, मींस अपने दहाड़ से लोगों को अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाता है, मतलब कहने का कि अपना स्नार्लिंग साउंड क्रिएट करके अपने क्या बोलते हैं टेथ को शो करके, ये सारा काम करके, आवाज करके, दहाड़ करके
लोगों को अपने मौजूदगी का एहसास दिलाता। ठीक है, फिर ये भी बता रहे हैं पोएट की लोग जो है इसके दहाड़ से जनरली हम लोग भाग बाप रे बाप आ जाएगा तो डर नहीं जाएंगे। पोएट बता रहे हैं अपने सीन अपना जो सोच बता रहे हैं कि हाँ लोग इससे डर जाते जरूर, इसके दहाड़ से बाघ को देखकर बाघ का आवाज सुनकर जो है डर तो जाते मैं लोग गांव के लोग गांव वाले डर जाते, मगर मुझे पूरा यकीन है कि ये बाघ उन लोगों को तब तक क्षति नहीं पहुंचाता जब तक वो लोग जो है इसको ज्यादा उकसाते नहीं, ज्यादा प्रोवोक नहीं करते। ठीक है, तो यहां तक ये सीन क्रिएट करके पूरा बता रहे हैं अपने माइंड में कि ऐसा ऐसा होता यदि जंगल में, यही बाघ जंगल में यदि होता तो आह कितना मस्त लाइफ होता है जंगल में जो बाघ रहता है उसका। ओह कैसा लाइफ है बेचारे का जो यहाँ पर है, फ्री रहता पूरा जंगल में, जो मन करता सो करता, आह अपना शिकार खुद से करता, किसी के द्वारा मार कर दिया हुआ खाना कभी नहीं खाता। यदि ये जंगल में होता तो बाघ, यहाँ बेचारा को क्या करना पड़ता है, तो जंगल लोग जो जू कीपर हैं जो चिड़ियाघर के देखभाल करने वाले वो इसको खाना लाकर प्रोवाइड कर रहे हैं, उसको ये खा रहा है। वाह कितना दयनीय स्थिति है इस बाघ का, ये यदि जंगल में होता तो ऐसा होता, यहाँ पर है तो ऐसा है। फिर जंगल में जो सीन क्रिएट किए थे जंगल के एक बाघ को बारे में सोच रहे थे, फिर वहां से निकल के पोएट आते हैं फिर चिड़ियाघर वाले बाघ पे, जू वाले बाघ पे कि अब देखिए ये बेचारे को इस कंक्रीट सेल के अंदर कैद करके रख दिया गया है, मींस ये कंकर पत्थर से बना हुआ जेल की तरह ये जो सेल है इसमें कैद करके रख दिया गया है इस बाघ को बेचारा। मतलब इतने विजिटर्स आ रहे हैं, इतने लोग आ रहे हैं जा रहे हैं इसको देखने के लिए देख रहे हैं, इसको किसी से कोई मतलब नहीं है, बस अपने गुस्सा में आराम से स्मूथली एंड स्टीडली चलते जा रहा है। मतलब इतना कम एरिया है कि तुरंत कवर कर ले रहा है उसको, अप डाउन कर रहा है। सारे लोग जो है मतलब आते हैं घूमकर चले जाते हैं देखकर चले जाते हैं, ये बेचारा बाघ रात रात तक जगा रहता है, रात रात तक जगा रहता है। इन द लास्ट साउंड ऑफ द पेट्रोलिंग कार यदि बात करें तब तक जो है ये हर चीज का जो है आवाज सुनते रहता है और अपना मस्ती में रहता है, आंख खोले हुए रहता है, तारों की तरफ चमचमाते तारों की तरफ अपनी चमचमाती आंखों से बस इस आस में देखते रहता है कि मुझे नींद आ जाएगा, मुझे नींद आ जाएगा। फिर भी बेचारा जो है सो नहीं पाता है, और इवन कि हम लोग बोले सब सारे जू कीपर्स का जो मतलब विजिटर्स का सब कोई जो है चला गया पूरा शांत हो गया, तो बहुत रात में भी अब रात रात भर तो जो पेट्रोलिंग कार मूव करते रहता है, जो जैसे पुलिस का कार कैसे अराउंड लगाते रहता है, रात में भी घूमते रहता है पेट्रोलिंग करते रहता है, पेट्रोलिंग मतलब भाई घूमते रहना चारों तरफ कि कहाँ क्या हो रहा है कैसे हो रहा है ये निगरानी रखने के लिए। कार का पेट्रोलिंग कार का आवाज सुन रहा है रात रात भर और इस उम्मीद में है कि अब नींद रहेगा, अब नींद रहेगा। मतलब इस पोयम के द्वारा पोएट हम लोगों को एक कैद जीवन और एक स्वतंत्र जीवन को आपस में कंपेयर करके हम लोगों के सामने रख रहे हैं कि सोचिए यदि हम लोगों के साथ ऐसा हो तो कैसा फील होगा जैसा इनके साथ हो रहा है। आजादी जो है चाहे वो जानवर हो चाहे वो इंसान, आजादी सब के लिए मैटर करता है। दिस आइडिया इज जस्ट विजुअलाइज्ड बाय द पोएट
लेस्ली नॉरिस थ्रू दिस पोयम। ओके, तो अब हम लोग आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन आंसर के तरफ। इस चैप्टर का क्वेश्चन आंसर, यदि आप लोगों को ये अज्ञात है कि थोड़ा साइंस का आदत है मुझे, इसलिए मैं पॉइंट वाइज एक्सप्लेनेशन कर दिया हूँ। यदि ये पॉइंट जो आप लोग को पढ़ने में नहीं बन रहा होगा तो मैं पढ़ दे रहा हूँ। टाइगर इज नॉट इन हिज नेचुरल हैबिटेट, फर्स्ट पॉइंट। सेकंड वन इज द वाइल्ड्स आर द नेचुरल हैबिटेट ऑफ टाइगर। नेचुरल हैबिटेट टाइगर का क्या होता है? जंगल। अनफॉर्चुनेटली द डिविजन ऑफ द फॉरेस्ट हैज बीन कन्फाइंड टू ए केज्ड हैबिटेट इन अ जू। फिर जो है ये बेचारा का जो नेचुरल हैबिटेट छिन जा रहा है, जू में ये कर लिया जा रहा है, इसको कैद कर लिया जा रहा है। He is no more free to roam about in the forest, but walks within the length and breadth of his cage. अब केज में, अब जू में आ गया, केज के अंदर है तो अब तो जंगल में जैसे घूम पाता था वैसे घूम नहीं पाएगा। He has dark spots on his skin, which are closely visible even from a distance. अब इतना ना चमकीला होता है, इतना डार्क कलर्ड स्ट्राइप्स होता है उसके बॉडी के ऊपर कि वो दूर से भी भाग दिख जाता है कि हाँ वहाँ भाग है। Condemned to live in his cage, he walks around quietly with his velvety soft feet. ठीक है, ये मतलब अब बेचारा कर भी क्या सकता है, मजबूरी में अपने गुस्सा को कंट्रोल किए हुए क्या हो रहा है, घूम रहा है अपने velvety soft feet से अप एंड डाउन इधर उधर, क्या कर रहा है, शांति पूर्वक घूम रहा है। He is angry but has to suppress it. अब गुस्सा है मगर कर भी क्या सकता है बेचारा। In his quiet ways, he continues walking up and down his caged habitat. The poet imagines how the tiger should be silently hiding in the shadow, or remaining unnoticed. मतलब बताया था मैंने ना, पेड़ के छांव में छुपा रहेगा, ठीक है, ताकि लोगों को पता ना चले, जानवर लोगों को पता ना चले। Sliding through the long grass, he should move steadily to ambush his prey. He knows where he can find his kill in the wild. His favorite hunt is the plump deer, which he can find near the water hole. बताया मैंने, water hole मतलब नदी के किनारे या पानी के किनारे किसी जगह, ठीक है। Plump deer मतलब मोटा तंदुरुस्त deer. Sometimes he comes out of the forest and strays in the human settlements at the edge of the jungle. जंगल के किनारे मैंने भेजा था बाघ को, ठीक है। There he terrorizing the villagers by opening out his white fangs and the claws. Teeth को मैंने बताया था कि expose करके दहाड़ना। His ferocious looks frighten the villagers. गांव वाले तो डरेंगे ही बेचारे, मैंने बताया already. However, he has no intention of entering the village and killing anybody until he is highly provoked. Unfortunately, the mighty tiger is caused to live in a concrete cell in the zoo. Many villagers come to see him in the zoo, but he doesn't like the stores of the visitors. He simply ignores their presence. Now he is meant to limit his movement only to the length and breadth of his caged habitat. यहाँ तक मतलब ये सारा कुछ जो है main points है poem से मैंने निकाला है। The tiger keeps awake till late in the night. He hears the noise of the patrolling cars moving around in the zoo. The brilliant stars shine in the sky and his brilliant eyes shine in the night. He can't free himself, but he keeps on watching the brilliant stars standing behind the bars of caged habitat. Now we are in the position to discuss the question answer of this chapter. Okay, तो अब हम लोग discuss कर लेते हैं जो question दिए हुए हैं book में उसको। फर्स्ट क्वेश्चन है, फाइंड द वर्ड्स दैट डिस्क्राइब द मूवमेंट्स एंड एक्शंस ऑफ द टाइगर इन द केज एंड इन द वाइल्ड। देखो पोयम में जो बाघ का मूवमेंट के बारे में बताया गया है केज में और जंगल में, ये दोनों को क्या करना है, कॉलम बनाकर ये मेंशन कर देना है कि केज में किस तरह का मूवमेंट था और जंगल में किस तरह का मूवमेंट। तो केज में लिखोगे स्टॉक्स फ्यू स्टेप्स ऑफ दिस ऑफ हिज केज क्वाइट वेज लॉग्ड इन कंक्रीट सेल स्टॉकिंग
द लेंथ ऑफ हिज केज इग्नोरिंग विजिटर्स ही हियर्स द लास्ट वॉयस स्टेयर्स एट द ब्रिलियंट स्टार्स। ये लिख दोगे किसमें? केज में। और फिर लिखोगे किसमें? तुमको लिखना है ये वाइल्ड में, मीन्स जंगल में किस तरह का मूवमेंट होगा। तो लर्किंग इन शैडो, स्लाइडिंग थ्रू लॉन्ग ग्रास, स्नार्लिंग अराउंड हाउसेज, बेयरिंग हिज व्हाइट फैंग्स, हिज क्लॉज, टेररिंग द विलेज। ये हो गया फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर। सेकेंड क्वेश्चन फिर इसमें है, फाइंड द वर्ड्स दैट डिस्क्राइब द टू प्लेसेज एंड अरेंज देम इन टू कॉलम्स। दो जगह को डिस्क्राइब करने वाले वर्ड्स को फाइंड कीजिए और उसको कॉलम में क्या कीजिए, अलग अलग अरेंज कीजिए। नाउ ट्राई टू शेयर आइडियाज अबाउट हाउ द पोएट यूजेज वर्ड्स एंड इमेज टू कंट्रास्ट द टू सिचुएशन। आंसर आप लोग लिखोगे क्या? तो पहले क्या कर दोगे, केज और वाइल्ड दो कॉलम बना दोगे, उसके बाद लिखोगे इधर केज वाले में लिखोगे फ्यू स्टेप्स ऑफ हिज केज, फिर नीचे लिखोगे लॉक्ड कंक्रीट सेल, फिर उसके नीचे लिखोगे बिहाइंड बार्स विजिटर्स, उसके नीचे फिर लिखोगे पेट्रोलिंग कार्स। ओके, फिर लिखोगे इधर वाइल्ड में शैडो लॉन्ग क्या लिखोगे इधर वाइल्ड वाले में शैडो लॉन्ग ग्रास कॉमा देकर फिर वाटर, फिर उसके बाद होल प्लम्प डियर, प्लम्प डियर के बाद फिर यू विल मेंशन व्हाट, यू विल मेंशन हाउसेज एट जंगल्स एज, फिर फोर्थ नंबर में लिखोगे विलेज। ओके, अनदर क्वेश्चन है, नोटिस द यूज ऑफ ए वर्ड रिपीटेड इन लाइंस सच एज दिस, ऑन पैड्स ऑफ वेलवेट क्वाइट in his quiet ways, first one, second, and stares with his brilliant eyes at the brilliant stars. What do you think is the effect of this repetition? इस repetition से तुम्हारे ऊपर क्या प्रभाव पड़ रहा है, तुम क्या समझ रहे हो, क्या सोच रहे हो? तो answer लिखोगे आप लोग, this repetition is a poetic device used by the poet in order to increase the intensity of the tiger's rage and his helpless silence. Velvet quite refers to the quite velvet pads of the tiger, which cannot run or leap. They can only walk around the limited space in the cage. The use of quiet rage symbolizes the anger and ferocity that is building up inside the tiger as it wants to run out into the forest and attack a deer, but the rage is quiet because he is locked in the cage and is helpless. The repetition of quiet has thus brought immense beauty to the poem. Similarly, the use of brilliant for the tiger's eyes as well as the stars also brings out the magnificence of these lines. The tiger stares at the brilliant stars with his brilliant eyes, dreaming about how beautiful his life could be in the forest. The repetition thus gives a wonderful effect to the poem. Okay, repetition किस लिए use किया गया है ये बताया गया, repetition जो है किस किस चीज को, तो mainly focus करने के लिए किस सारे बातों को, जैसे ब्रिलियंट स्टार्स और ब्रिलियंट आइज को, ये सारा चीज को, रेज क्वाइट रेज को, ये सारा चीज को बोल्डली फोकस करने के लिए रिपीटेशन का यूज किया गया है। थर्ड है, रीड द फॉलोइंग टू पोएम्स, वन अबाउट अ टाइगर एंड अदर अबाउट अ पैंथर, देन डिस्कस आर जूज नेसेसरी फॉर द प्रोटेक्शन और कंजर्वेशन ऑफ सम स्पेसीज ऑफ एनिमल्स, आर दे यूजफुल फॉर एजुकेटिंग द पब्लिक, आर देयर अल्टरनेटिव टू जूज। ठीक है, तो इसका क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग जो है खुद से करोगे, नहीं होगा तो फिर मैं इसका आंसर आप लोग को बता दूंगा। ओके, आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट क्लास में हम लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट पोयम। ओके, और नेक्स्ट पोयम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट क्लास में।